कोल्ड्स आर क्वाइट कॉमन इन बेबीज़। उसमें क्या करना चाहिए, फर्स्ट पॉइंट है कि बेबीज़ को नॉर्मल से ज़्यादा ड्रिंक करने के लिए देना चाहिए, मिल्क या फिर कुछ भी फ्लूइड जो आप देते हैं। सेकंड है ट्राई बेबी पैरासीटामोल, एस्पिरिन नहीं। थर्ड है कीप योर बेबी अवे फ्रॉम स्मोक, कुछ भी जैसे कार में हो या घर के बाहर कोई भी स्मोक करते हो तो उससे बच्चे को दूर रखना चाहिए। फोर्थ है कि फैमिली में किसी और को नहीं हो, इसलिए हर किसी को अच्छे से हैंड वॉश करना चाहिए। अगर नहीं ठीक हो रहा हो तो डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत होती है। लेकिन कफिंग जो भी कफिंग होती है वो बॉडी का एक तरीका है जिससे कि लंग्स को क्लियर रखते हैं